मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल विनराइडर ब्लॉग्स। आज संडे है तो मैं और मेरे फ्रेंड्स ने एक राइड प्लान किया है टू दिवर नी मडी, ऐसे ही बोला जाएगा। एक्चुअली यहाँ से वो 50 किलोमीटर दूर है। चलो फ्रेंड्स, बाइक पे मिलते हैं। ये हम लोग का पहला स्टॉप है।
तो उसको बाइक हटे। यहाँ से भी आ सकते हैं, यहाँ से ऐसे आओ। मैं एक तो बोलूं रुक जाए इधर ही। नहीं मेरे पर भाई नहीं जा सकते, नहीं जा सकते। अगर रास्ता देख कांटे ही कांटे है सभी जगह। ले लूं लेके धीरे धीरे लेके मेरा उस पे नहीं आएगा, स्लिप हो जाएगा। आ जाएगा हम लोग पकड़ रहे हैं। इधर साइड रखना, उधर साइड हलांग नहीं। एक बार प्रोमन लाइट ले बच जवा दो उसको, जवाब दे क्लच छोड़, जवाब दे भाई नहीं ब्रेक आगे नहीं, ब्रेक नहीं मारता, आगे इजी है भाई, लगता है ऐसा। हो सके उतना लेफ्ट में रख, मैं हाथ नहीं लगा रहा तेरा अंदर नीचे ले टेंशन मत ले कुछ नहीं। और ऐसे लगे तो फ्लो में ले एकदम से, वो इजी रहेगा। फ्लो में ले बस, ले ले भाई, फ्लो में ले मस्त तो निकल जाए। वेल हेलो फ्रेंड्स, आज है संडे। मोस्टली आज संडे राइड के लिए सब बाइकर्स सब निकलते हैं। तो आज मैंने प्लान किया था मेरे फ्रेंड्स के साथ कि दिवर नी मढ़ी में जाया जाए। तो आज हम लोग गए थे वहाँ पे, लेकिन वहाँ पे संडे के दिन बंद है ड्यूटी के लिए। हम लोग सोचे कि अगर इतना दूर आ भी गए हैं तो ऑफ रोडिंग किया जाए थोड़ा, क्योंकि यहाँ पे पूरा जंगल ही है और थोड़े बहुत ऑफ रोडिंग है। और एक यहाँ पे एक स्मॉल रिवर का लाइन जा रहा है, यही रोड है एक्चुअली। दिवर नी मढ़ी यहाँ साइड है। हम लोग यहाँ पे 4 रास्ते पे यहीं पे राइट मारे थे। यहाँ से एक रोड है, यहाँ से ऑफ रोडिंग के लिए उतारे गए थे हम लोगों ने अपना बाइक्स। यहाँ से उतार के यहाँ पे लाए थे कि यहाँ से व्यू है। यहाँ से ऐसे एक रिवर का एक पैच जा रहा है। एक्चुअली रिवर का ऐसे ही स्मॉल नदी जैसा है। यहाँ से हमने सोचा यहाँ पे व्यू अच्छा आ रहा है, तो हम लोगों ने यहाँ पे अपने सब बाइक्स रखे हैं। ये अपनी बाइक्स यहाँ पे ऑफ रोडिंग के लिए सही है। और फ्रेंड्स पूरा ऑफ रोडिंग के लिए पूरा है। ये रहे मेरे फ्रेंड्स, अखिल है जो यूट्यूबर है, उसका यूट्यूब नेम है राइड भी देखिए। और एक नए से यहाँ से परफेक्ट।
बराबर था। परफेक्टली घूमी। ये गया वापस उधर। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। हाँ हेलो फ्रेंड्स, आज का ऑफ रोडिंग इतना ही था। मैं और मेरे फ्रेंड्स बस अपने घर जा रहे हैं। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो, प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर दिस वीडियो टू योर फ्रेंड्स।